अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो गाड़ी है ये टोयोटा एवलोन है, 2007-8 मॉडल है। इसमें प्रॉब्लम आ रही है कि ये सिक्योरिटी की लाइट ब्लिंक आ रही है और जब इसका अग्निशन ऑन करो तो इसका अग्निशन ऑन नहीं होता, इस तरह ये लाइट ब्लिंक करती है। और इसकी ये सिक्योरिटी वाली लाइट जो है ये ब्लिंक आ रही है, स्विच ऑन नहीं हो रहा। और ये गाड़ी मेरे पास खुली आई है, इसी तरीके से हर चीज़ इसकी खुली पड़ी है। इसमें फॉल्ट ये है कि बस स्विच ऑन नहीं हो रहा, और गाड़ी वाला का कंप्लेन है कि इसका स्विच मैंने किसी से चेक करवाया है तो उसने चेक वगैरह की है तो उसके बाद भी स्विच ऑन नहीं हुआ, तो गाड़ी खुली हुई मेरे पास आई है। आज हम इंशाल्लाह ये फॉल्ट दूर करेंगे इस वीडियो के अंदर। नीचे से इसकी मोबिलाइजर वगैरह भी सब खोला हुआ है, कंप्यूटर लगाया है, इसमें स्कैनिंग वगैरह नहीं कर रहा, और एक कोड आता है वो भी मैं आपको स्क्रीन के ऊपर शो करूँगा जो कोड आ रहा है। पहले मैं इसकी सारी वायरिंग चेक करता हूँ। इसकी स्मार्ट की ये इसकी नीचे स्मार्ट की लगी हुई है, ये वाली। बाकी एक दो ये मॉड्यूल हैं इसके, ये सब इसी तरह खुला पड़ा है। और इसमें ये इसका ये मोबिलाइजर वाली किट है, ये वाली, ये भी खोल के चेक की है तो इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अभी इंशाल्लाह मैं इसको सारी वायरिंग चेक करता हूँ, इसकी वायरिंग किधर से आ रही है, किधर तक जा रही है, वायरिंग ओके है। उसके बाद फिर जो फॉल्ट निकलेगा मैं आपको शेयर करूँगा। अच्छा, इसके फ्यूज़ वगैरह मैंने सब चेक कर लिए हैं, फ्यूज़ सब ओके हैं। तो इसके बाहर सिक्योरिटी का एक फ्यूज़ है वो बाहर लगा हुआ है, वो भी मैंने चेक किया है, वो भी क्लियर है। इसका बाहर ये वाला फ्यूज़ बनता है इमोबिलाइज़र का, ये स्टीयरिंग लॉक का, ये दोनों चेक किए हैं। इधर से फ्यूज़ वगैरह क्लियर है। ये मैंने सब वायरिंग चेक की है, इसकी स्मार्ट की वगैरह की सब ओके है। अभी मैंने स्मार्ट की दूसरी मंगवाई है, इसकी ये वाली, और इसकी पहले वाली ये स्मार्ट की पड़ी है मेरे पास, और मैंने अभी दूसरी ये मंगवाई है, अभी लगाई है। अभी इंशाल्लाह चेक करते हैं हमारा फॉल्ट दूर हुआ कि नहीं हुआ। जी, हमारा फॉल्ट दूर हो गया। अभी इसमें स्विच वगैरह ऑन कर दिए। अभी मैं स्कैनर वगैरह लगाता हूँ, देखता हूँ कोड वगैरह क्या आ रहा है। स्कैनर मैंने लगा लिया, अभी इसको स्मार्ट स्कैन पे चेक करते हैं हमारा किस किस मॉड्यूल में कौन कौन सा एरर अभी आ रहा है। ECM में आ रहा है ब्रेक स्विच AB कैलकुलेशन इंजन इमोबिलाइजर सिस्टम। अभी इसका प्रोग्राम करना पड़ेगा, और जो ब्रेक स्विच का आ रहा है मैंने इसका ब्रेक स्विच उतारा था चेक करने के लिए, वो भी काम कर रहा है या नहीं काम कर रहा, उसका भी ग्रिप लगाते हैं इंशाल्लाह, वो भी क्लियर करते हैं। और ये जो इंजन इमोबिलाइजर का कोड आ रहा है इसकी प्रोग्रामिंग करनी पड़ेगी इंशाल्लाह, वो भी आज की इस वीडियो में आपको तरीका बताऊँगा इसका इमोबिलाइजर प्रोग्राम किस तरीके से करना है। बाकी ये आ रहा है ES एंट्री स्टार्ट में एंटीना कॉइल ओपन शॉट, ये गेटवे मॉड्यूल में आ रहा है। फ्रंट लाइट ECU कम्युनिकेशन, इग्निशन कंट्रोल ECU कम्युनिकेशन, फ्रंट लाइट ECU कम्युनिकेशन स्टॉप, ये तीनों एरर आ रहे हैं। एक दफ़ा हम इन सबको क्लियर करते हैं, फिर दोबारा चेक करते हैं हमारा कौन कौन सा एरर आ रहा है, फिर उस हिसाब से इंशाल्लाह इस पार्ट को दूर करेंगे। देखिए हमारे सब एरर वगैरह क्लियर हो गए हैं। अभी मैं दोबारा इसको एक दफ़ा स्मार्ट स्कैन पे लगाता हूँ। अच्छा, मैंने दोबारा स्कैन किया, इसमें दोबारा फिर वही एरर आ रहे हैं। अभी ये ब्रेक स्विच इसका खुला हुआ है,
मैं इसका ब्रेक स्विच लगाता हूँ और इसका ये कोड अरेस्ट करते हैं, फिर चेक करते हैं हमारा फॉल्ट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, और फिर इसको प्रोग्रामिंग मोड में लेके आते हैं। बाकी हमारा इंशाल्लाह स्विच ऑन है, बाकी हम प्रोग्राम करते हैं, फिर गाड़ी को स्टार्ट करते हैं।